بسم الله الرحمن الرحيم مولا امام جعفر صادق علیہ السلام کے شاگرد ہیں, دو سال امام صادق کی خدمت میں رہے, بہت کچھ ان سے سیکھا. 70 سال کی عمر میں کسی نے پوچھا آپ کی عمر کیا ہے, فرمان لگے 2 سال کا ہوں. تو پوچھنے والے نے کہا آپ کی عمر تو ہمیں 70 سال لگ رہی ہے, کہنے لگے 2 سال نکال دو تو میں کچھ بھی نہیں ہوں. تو امام ابو حنیفہ, ہمارے سنی بھائیوں نے انہیں اپنا امام کہہ دیا جبکہ وہ مسلمانوں کے امام ہیں, ہمارے بھی ہیں, ہمارے بھی عالم ہیں, اور ان کی کسی طرح کوئی بے احترامی کوئی شیعہ نہیں کر سکتا. اہل حدیث برادر سے گفتگو اور تکرار ہوئی جس پر اس نے غیر اللہ کی نظر و نیاز کو حرام کہتے ہوئے سورہ نحل کی 115 آیت کا حوالہ دیا کہ تم پر صرف مردار اور خون اور سور کا گوشت اور نجس چیز اور اللہ کے سوا کسی اور کے نام کو پکار کے اگر ذبح کیا جائے جانور تو وہ حرام ہے, تو اس کو ہم نیاز اور نظر کو ہم کیا کہیں گے. پہلی بات تو یہ کہ یہ جو نیاز ہم امام حسین کی بناتے ہیں یہ غیر اللہ کی نیاز نہیں ہے, حسین غیر اللہ نہیں ہے. غیر اللہ نہیں ہے یعنی اللہ بھی نہیں ہے. یہ کس نے کہا کہ حسین غیر اللہ نہیں ہے یعنی میں نے اللہ بولا ہے؟ جی یہ طیب شہنشاہ نہیں ہے تو کیا مطلب ہے کہ دشمن ہے, مخالف ہے, غیر ہے, اپنا ہے بھائی. غیر اللہ یعنی اللہ کا مخالف, اللہ کا دشمن. غیر اللہ نمرود ہے, فرعون ہے, حامان ہے, شداد ہے, یزید ہے, معاویہ ہے, لیکن حضرت آدم, حضرت ابراہیم, حضرت موسیٰ, حضرت عیسیٰ, سرکار دو جہاں, مولا کائنات, مولا حسین, مولا صادق, مولا مہدی, یہ سب غیر اللہ تو نہیں ہے, یہ تو اللہ کے کام کو چلانے والے ہیں, یہ اللہ کے نظام کو چلانے والے ہیں. جنہوں نے اللہ کے دین کے خلاف کام کیا ہے وہ غیر اللہ ہے نا. تو پہلی بات تو یہ روشن رہے. دوسری بات یہ کہ جب امام حسین کی نیاز کے لیے ہم بکرا, دمبا, گائے, بیل ذبح کرتے ہیں تو اسے کربلا کی طرف لٹا کر یا حسین کہہ کر ذبح نہیں کرتے, اسے قبلے کی طرف لٹاتے ہیں اور چاقو سے ذبح کر کے بسم اللہ کہہ کر اللہ کا نام لے کر ذبح کرتے ہیں. یہ ساری کائنات اللہ کا رزق کھا رہی ہے طفیل حسین, ویسے ہی ہم بے طفیل حسین ہم ویسے ہی نیاز کھا رہے ہیں. یہ جو نہیں مانتے نا وہ بھی نیاز کھا رہے ہیں, جو نیاز کو نہیں مانتے خفا تو نہیں ہو رہے آپ, جو نیاز نظر نہیں مانتے وہ بھی نیاز کھا رہے ہیں. یہ جو تنخواہیں مل رہی ہیں یہ نیاز ہے, یہ جو فصلیں اترتی ہیں یہ نیاز کھا رہے ہیں آپ. اللہ نے رزق ان کے لیے رکھا ہے, ان کے طفیل ہمیں ملتا ہے, یہ واسطہ فیض ہیں, یہ ذریعہ فیض ہیں. تھک گئے مولانا؟ میں میرا آپ سے سوال ہے کہ نبی مکرم کے دور میں 5 اذانیں ہوتی تھیں تو اب کیوں نہیں ہوتی؟ آیا مولا علی کے دور میں بھی 3 ہی اذانیں ہوتی تھیں اور جو ظہرین اور مغربین ملا کے پڑھتے ہیں اس کے بارے میں جواب دیں. پہلی بات تو یہ کہ اذان اعلان ہے اور اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ نمازیوں کو جمع کیا جائے. اذان واجب ہی نہیں ہے, اذان مستحب ہے, سنت ہے. اذان اگر لاؤڈ اسپیکر سے نہ بھی ہو تب بھی ہر نمازی کو اذان اور اقامت کہنا ثواب ہے. اذان ایک اعلان ہے, ہم نے اعلان کیا لوگ جمع ہو گئے, تو کیونکہ ملا کر ظہر پڑھی جا رہی ہے اور عصر کے ساتھ اس لیے اعلان پر لوگ جمع ہو چکے ہیں تو دوبارہ اذان نہیں کہی جا رہی, لیکن اگر کہہ دی جائے تو ثواب ہے. یعنی ہماری مسجدوں میں اگر عصر کی نماز کے لیے دوبارہ جب 10 منٹ بعد 15 منٹ کے بعد جب عصر کی نماز شروع کی جائے اور ایک دفعہ اذان اور کہہ دی جائے تو کوئی غلط نہیں ہے بلکہ ثواب ہے. تو کہیں اگر ایسا کوئی کرتا ہے تو کرے, ہم بھی ضد پر اتر آئے عملی طور پر اور ہمارے بھائی بھی بعض چیزوں میں ضد پر اترے ہوئے ہیں, تو انہیں بھی ضد نہیں کرنی چاہیے بعض چیزوں میں اور ہمیں بھی ضد نہیں کرنی چاہیے بعض چیزوں میں. تو ایک تو بات یہ,
दूसरी बात यह कि नमाज जो जोहरेन और मगरबेन हम मिलाकर पढ़ते हैं, नबी मुकर्रम ने ऐसे पढ़कर दिखाई, मौला अली ने ऐसे पढ़कर दिखाई, आइम्मा अहले बैत ने ऐसे पढ़कर दिखाई। अलहदा अलहदा पढ़ने का भी सही है, सवाब है, सही है, और मिला के पढ़ना भी सही है। तो उम्मत को आसानी में रखने के लिए सरकार ने फरमाया कि मैं नमाज मिलाकर पढ़ रहा हूँ, ना कोई बारिश हो रही थी, ना कोई तूफान था, ना कोई जंग थी, ना कोई सफर था, सरकार मदीने मुनव्वरा में ही थे। नमाज जोहर पढ़ी, दुआ करवा के फौरन इकामत कहने लगे। सहाबा इकराम ने सवाल किया, हजरत ने फरमाया असर पढ़ो, सबने पढ़ ली। जब असर पढ़ ली तो हजरत से पूछा, या रसूल अल्लाह, असर का वक्त तो नहीं हुआ? हजरत ने फरमाया कि मैंने तुम्हें ऐसे पढ़कर दिखाई है, जैसे मैं पढ़कर दिखा रहा हूँ ऐसे ही पढ़ लो, और मैं अपनी उम्मत को आसानी में रखना चाहता हूँ। लिहाजा ये बात रोशन है कि नमाज हम जोहरेन और मगरबेन पढ़ते हैं तो वो नबी की सुन्नत के मुताबिक पढ़ते हैं। सवाल है कि नौहे में और नौहों में बीबी पाक का नाम लेते हैं और नौहे गलियों में और बाजारों में पढ़े जाते हैं। बाज हमारे भाई सुन्नी भाई फरमा रहे हैं कि माँ बहनों के नाम तो हम गली कूचों में नहीं लेते, तो हम बीबियों के नाम सड़कों और बाजारों में क्यों लेते हैं? तो उसका एक मोटा सा जवाब यह है कि कुरान मजीद में हजरत मरियम का नाम आया है, कुरान मजीद में और बीबियों के नाम आए हैं, तो ये लाउड स्पीकरों पर जो हम पढ़ते हैं कुरान की तिलावत, ये जो आप सबके सामने बीबी मरियम का नाम लेते हैं, तो बात कायदे कानून की तो एक ही दफ़ा बनती है। कायदे कानून के मुताबिक बीबी का नाम माइक पे लेना, किसी भी मुकद्दस मासूमा का नाम माइक पे लेना, ऊंची आवाज़ में लेना, कोई और सुन रहा हो, वो कुरान के मुताबिक जायज़ है। देखना यह है कि हम जिन बीबियों के नाम वहाँ लेते हैं वो तौहीन के लिए लेते हैं या उनकी मजलूमियत को आम करने के लिए लेते हैं। नीयत का पूछा जाएगा, नीयत पूछी जाएगी, नीयत देखी जाएगी। इस ये नाम लेने वाले की नीयत यह है कि किसी तरह बीबी का नाम मजलूमियत के तौर पर दोहराया जाए ताकि लोग उनकी मजलूमियत की तरफ तवज्जो करें। नाम लेना तो कुरान से साबित है कि बीबियों का नाम कुरान ने लिया है, और कुरान माइक पे भी पढ़ा जाता है, कुरान मक्के मदीने में भी पढ़ा जाता है, ना महरमों के सामने भी और बाजारों और कूचों में भी आवाज़ें आती हैं, तो नाम लेना कुरान की रूह से साबित है। सवाल हो रहा है कि खातून जन्नत को फदक किसने नहीं दिया और उसकी दलील कौन सी किताब में है? फिदक बीबी को किसने नहीं दिया? ज़ाहिर है नबी की रहलत के बाद सरकार ने बीबी ने अपना माल, अपना फदक मांगने के लिए दरबार में तशरीफ ले गई। हजरत ने खुतबा इरशाद फरमाया तो कहा गया कि गवाह लेकर आओ कि नबी ने तुम्हें दिया है। बीबी अपने साथ गवाह लेकर आई, कहा जी आपके घर के गवाह हैं, घर के गवाह हैं कबूल नहीं किए जाएंगे। तो बीबी फिर तहरीर ले आई नबी की, और बीबी की तहरीर जो बीबी के पास थी उसको कबूल नहीं किया गया। हमने 40 किताबों के हवाले दिए हैं अपने भाइयों की, 40 किताबें। डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब ने एतराज़ किया था कि शिया झूठ बोलते हैं, ऐसा कुछ नहीं हुआ, तो हमने उन्हें जवाब देने के लिए उनकी 40 किताबें खोल खोल के दिखाई। ये आपकी किताब है, सफ़ा नंबर देख लीजिए, कहाँ से छपी हुई है ये देख लीजिए। 40 किताब सोशल मीडिया पर मेरा क्लिप मौजूद है 34 मिनट का, वो आप लोग जिन्होंने नहीं देखा है वो देख लें। हमने इसी मसले के ऊपर डॉक्टर साहब को जवाब दिया, और अब वो 40 किताबों के अक्स फोटो यानी ये नहीं हो गया हमने कोई तब्दीली कर दी, उसकी अक्स लेकर वो हमने किताब की शक्ल में भी छाप दी है अहले इल्म को देने के लिए के बीबी के साथ क्या हुआ। मैं इससे ज्यादा तफसील में नहीं जा रहा। सवाल कर रहे हैं कि मातम क्यों किया जाता है और कुरान में मातम किस जगह लिखा हुआ है। मातम अजीजा ने ग्रामी इजहार गम है और मजलूम की मजलूमियत का प्रचार है। पहले तो हमें समझने की ज़रूरत है, शियत को समझने की ज़रूरत है। शियत एक तहरीक का नाम है मजलूमों की हिमायत में। मजलूम की हिमायत की तहरीक को शियत कहा जाता है, और इसको चार चांद लगाए हजरत मुख्तार ने, और वो तहरीक आज तक चली आ रही है, और जब तक चली आएगी जब तक के मजलूम के गुंबद पर सुर्ख परचम लगा हुआ है। मजलूम के गुंबद पे सुर्ख परचम इसलिए लगा हुआ है कि अभी इसका बदला नहीं हुआ। जब बदला हो जाएगा तो ये तहरीक खुद मजलूम जाने के तहरीक चलाने वालों को वो क्या हुक्म देते हैं। लिहाजा मातम एक मजलूम की हिमायत का इजहार है। अब हर वो काम कि जो मेरे जान को खतरे में डाल दे वो काम मुझे करना जायज़ नहीं है। लिहाजा इस हद तक मातम जो मेरी जान के जाने का मुझे एहसास दिला रहा हो वो जायज़ नहीं है। लेकिन बदन को सुर्ख कर लेना, तकलीफ पहुंचाना, मातम करना,
या हर वो अंदाज अपनाना जिससे मेरे बदन को तकलीफ तो पहुंचे मगर मेरी जान नहीं जाएगी, मुझे पता है मैं मरूंगा नहीं, खुदकुशी नहीं कर रहा, वो जायज है। अब ये कहां से जायज है, कैसे जायज है? तो मैं अभी मेडिकल कॉलेज में यौम हुसैन से खिताब कर रहा था, डाउ मेडिकल कॉलेज यूनिवर्सिटी में, तो वहां डॉक्टर हजरात में आधे से ज्यादा सुन्नी बच्चे थे और आधे शिया भी थे। तो उनमें से एक सुन्नी जवान ने, बच्ची थी, उसने सवाल किया कि आप लोग मातम करते हैं, अपने बदन को तकलीफ पहुंचाते हैं, तो ये तो अपने बदन को तकलीफ पहुंचाना जायज नहीं है। तो मैंने कहा बड़ा अच्छा किया कि आपने सवाल कर लिया, आप जो हमारा सीना चाक करके पूरा काट के अंदर से दिल निकाल के उसको एक मरतबा सी कर और उसको सही करके दोबारा लगा देते हैं, ये अल्लाह का बनाया हुआ बदन है, आपको किसने इजाजत दी है इसे आप काट रहे हैं? तो जवाब आपका ये आएगा, जवाब आपका ये आएगा कि बड़ी मसलहत की खातिर हम ऐसा कर रहे हैं, हम जान बचाने के लिए ऐसा कर रहे हैं, हम बड़ी मसलहत की खातिर ऐसा कर रहे हैं। तो मैंने कहा यही हमारा जवाब है, हम जब अपने बदन पे तकलीफ पहुंचा रहे होते हैं तो एक बड़ी मसलहत हमारे जहन में होती है और वह है हुसैन की तरफ तवज्जो दिलाना, और जब हुसैन की तरफ हम तवज्जो दिला देते हैं तो इससे बड़ी मसलहत और क्या है। और लोग जब मेरे मौला की तरफ तवज्जो कर लेंगे तो खूबियों की तरफ तवज्जो कर लेंगे। फिर कुरान मजीद सूरह मुबारक यूसुफ की 84 नंबर की आयत में हजरत याकूब का नौहा और मातम लिखा हुआ है, जिसमें हजरत यूसुफ काला या असफा अला यूसुफा वबयद्दत ऐनाहु मिनल हुज़्न वहुवा फहुवा कदीम। हजरत यूसुफ अपने बच्चे को याद करके या सफा मेरे भाई हैं, मैं भी उनका बड़ा एहतराम करता हूं मगर मैं हफिजाहुल्ला उन्हें दिल से बोलूंगा, हर एक को नहीं बोला जाता, मैं उन्हें हफिजाहुल्ला बोलूंगा। एक सलवात पढ़े जरा मोहम्मद वाले मामा पा। वो मेरे अजीज हैं, मेरे भाई हैं, बड़ा मैं एहतराम करता हूं उनका, और वो फरमा रहे थे कि हफिजाहुल्ला किसी को भी बोला जा सकता है, मुझे उन्होंने बोला मगर मैं नहीं, मैं किसी और को हफिजाहुल्ला नहीं बोल सकता, मैं मौलाना इंजीनियर साहब को मैं हफिजाहुल्ला बोल रहा हूं। तो उन्होंने मुझे जवाब दिया है, मैं उनका जवाब दे रहा हूं। तो मैं उन्हें हफिजाहुल्ला कह के, क्योंकि उनकी बड़ी खिदमात हैं, बड़ा काम कर रहे हैं और बहुत ही इल्मी जो है वो उलझनों को दूर कर रहे हैं, इल्मी गुत्थियां सुलझा रहे हैं, और उनका मेरे हिसाब से उर्दू समझने वाले उम्मत मुस्तफ़ा पर एहसान है, उनका सरकार की उम्मत का के ऊपर उनकी मेहरबानी है कि वो उलझनों को दूर कर रहे हैं। तो उन्होंने कहा जी कहानी घड़ ली मौलाना ने कि यहाँ मारते थे, यहाँ मारते थे, यहाँ मारते थे, मैं उन्हें हवाले भेज रहा हूँ इंशाल्लाह कि हज़रत यूसुफ किस तरह अपने जानों को पीटते थे। तो यहाँ मारना या यहाँ मारने में क्या फ़र्क है, बदन तो ये भी है, बदन तो ये भी है। हमारे यहाँ मुझे याद है मेरे बूढ़े बड़े बैठे हुए हैं, बुजुर्ग बैठे हुए हैं, हमारे यहाँ सर का मातम भी होता था, जानू का मातम भी होता था। पुरानी वीडियो निकाली अगर कहीं पुरानी निकल आई तो बैठ के भी एक मातम होता था हमारे इसी हिंदुस्तान पाकिस्तान में, इसी खत्ते में, यहाँ जमीन पर बैठ कर जानुओं पर हाथ मारते थे। ये सीन अब भी बाज जगह पर है, तरीके तब्दील हुए हैं। तो भाई जानू और सीना एक ही बदन का हिस्सा है ना, यहां हराम हो जाए यहां जायज हो जाए। तो ये तो मातम कुरान और अहले बैत की तालीमात की रोशनी में जायज है, मगर इतना ना हो कि जान चली जाए। बरादरान अहले सुन्नत वल जमात कहते हैं कि सिर्फ अंबिया मासूम हैं, उनके अलावा कोई भी मासूम नहीं है। तो हम क्या कहते हैं, हम कहते हैं जी आये तथहीर में अहले बैत का नाम आया है और अहले बैत नबी नहीं है, और आये तथहीर उनकी इस्मत पे दलील है। इस पे किसी को कोई इनकार नहीं है कि आये तथहीर दलील है, इस्मत है, अहले बैत है। तो पंजतन के मासूम होने पे तो किसी मुसलमान को कोई इख्तलाफ नहीं है। कुछ लोग कहते हैं कि कड़ियां नहीं पहननी चाहिए क्योंकि उन्होंने खुशी में कड़ियां नहीं पहनी, तो आप बताइए मन्नत की कड़ी और वैसे कड़ियां पहनना कैसा है? कुल्लु शैइन हलालुन हत्ता तालमु अन्नहु हराम। कायदा कानून यह है कि हर शय हलाल है मगर यह कि उसके हराम होने की खास दलील हो। हमें कड़ियों के हुरमत की कोई दलील नहीं मिल रही, हमें बुंदा डालने की कोई हुरमत नहीं मिल रही। तो हर शय हलाल है मगर यह कि उस शय के लिए कोई हुरमत का हुक्म आ गया हो। तो क्योंकि हुरमत का हुक्म नहीं है तो यह हलाल है। अब हलाल पहले साबित हो जाए, जब हलाल है तो बहुत सारे हलाल काम आप भी कर रहे हैं, मैं भी कर रहा हूं,
मैं नहीं कर रहा, वो कर रहे हैं, मैं कर रहा हूं, वो नहीं कर रहे, तो हलाल काम कोई भी कर सकता है और इस्लाम ने हलाल काम करने की इजाजत दी है। और अगर वो हलाल काम मुझे किसी तवस्सुल से जोड़ दे, वो हलाल काम मुझे किसी की याद में मुब्तला कर दे, और जिसकी याद में मैं मुब्तला हो रहा हूं उसकी याद में मुब्तला होने का हुक्म भी हो, तो फिर ये फिर हुस्न पा जाएगा। लिहाजा कड़ियों को, बुंदों को मिसाल के तौर पर, हत्ता कलावे, एक साहब कहने लगे ये तो हिंदुओं की चीजें, मैंने कहा हो सकता है हमारी हो, हिंदुओं ने ले ली हो। आपने कैसे साबित कर लिया हिंदुओं की है? हो सकता है हमारे यहां, हम यहां हाकिम रहे हैं भाई, बर सगीर में मुसलमानों की हुकूमत थी ना, हम ज्यादा मजबूत थे, हिंदुओं से ज्यादा मजबूत थे, हो सकता है हमारी चीजें उन्होंने ली हो। तो अगर फर्ज करें उनकी भी चीज है, तो क्या आप ये डालते वक्त नियत करते हैं कि मैं हिंदुओं के मुताबिक जिंदगी गुजार रहा हूं? आपके तो जहन में भी नहीं होता कि हिंदुओं की चीज है, आपकी अपनी चीज है। बहुत सारी चीजें जो आपने ईसाइयों से ली हुई है, बहुत सारी चीजें जो आपने यहूदियों से ली हुई हैं, बहुत सारी चीजें जो पंजाबियों ने सिंधियों से ली हुई है, सिंधियों ने पख्तूनों से ली हुई है, तो क्या मतलब है? अगर अच्छी चीज है, सही चीज है, हलाल चीज है, तो कहीं से भी ली जा सकती है। तो ये कहकर ये फला की चीज है, हाँ उनके मजहब का हिस्सा, उनके मजहब की तरवीज उससे ना होती हो। आपके कलावे पहनने से आप हिंदू तो नहीं हो जाते ना जी, आपकी कड़ियां पहनने से आप फला तो नहीं हो जाते। तो ये मैं उन लोगों को समझा रहा हूं जो यही बातें समझेंगे। सलवात पढ़े जरा मोहम्मद व आले मोहम्मद। सब मिलकर सलवात पढ़ लीजिए। कोई मुझसे नाराज तो नहीं है, कोई नियत नहीं है किसी को दिल आजारी करने की, किसी को तकलीफ देने की कोई नियत नहीं है। नियत सिर्फ यह है कि किसी तरह उलझने खत्म हो और तरद्दुद से निकलकर यकीन का सफर करें, और मुसलमान आपस में सुन्नी शिया एक दूसरे को सुने। यानी मुझे बहुत सारी बातें अपने शियों को समझाने की हैं जो हमारे यहाँ अच्छी नहीं हो रही, बहुत सारी बातें सुन्नियों को समझाने की है जो उनके यहाँ अच्छी नहीं हो रही, मगर हम एक दूसरे को करीब लाएं, समझाएं, सुने एक दूसरे को, तो मसले हमारे हल हो जाएंगे। जो आइडियल घराना है वो सिर्फ नबी का घराना है, बाकी हम सब मौजे के मोहताज हैं, हम सब नसीहतों के मोहताज हैं, और उस आइडियल